सभी फार्मासिस्ट, चिकित्सक साथियों और दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। आज हम एक नए वीडियो के साथ आपके लिए हाजिर हैं। आज का वीडियो हमारा है ये खांसी का सिरप। आप देख लीजिए, ये आयुर्वेदिक कफ सिरप है। इसका नाम है हर्बो कफ सिरप। ये खांसी के लिए बहुत ही उत्तम आयुर्वेदिक कफ सिरप है। इसको सभी लोग यूज कर सकते हैं, बच्चा बूढ़ा सभी के लिए उपयोगी है। और इसकी खास विशेषता है कि ये ड्राई कफ और यानी ड्राई कफ, सूखी खांसी और गीली खांसी यानी बलगम वाली खांसी, दोनों में यह उपयोगी है। किसी को खांसी हो जाती है, आप मेडिकल स्टोर पर जाते हैं, खांसी का सिरप खरीद लेते हैं और सेवन करने के बाद आपको ऐसा लगता है कि हमारी खांसी और बढ़ गई या हमारी समस्या और बढ़ गई, फिर आपको बड़े अस्पताल में जाना पड़ता है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए मैं इस बात पर फोकस कर रहा हूँ कि आप खांसी का सिरप खरीद रहे हैं किसी मेडिकल स्टोर से या आप किसी चिकित्सक के यहाँ से खांसी का सिरप ले रहे हैं, तो आपको ये जानकारी होना चाहिए कि ये खांसी जो है दो प्रकार की होती है। एक ड्राई कफ यानी सूखी खांसी और एक बलगम वाली खांसी। तो दोनों का सिरप अलग अलग होता है। अगर आपको ड्राई कफ है यानी सूखी खांसी है, तो उसमें एलोपैथ में जो दवा चलती है डेक्सोमेथार्पन क्लोरोफेनिरामिड, ये फार्मूला जो है जिस खांसी के सिरप में होता है वो सूखी खांसी के लिए होता है। अगर बलगम वाली खांसी के पेशेंट को दे दिया जाए तो उसकी खांसी की समस्या ठीक हो जाने के बजाय और बढ़ जाती है, क्योंकि वह कफ को सुखा देता है, कफ नहीं निकलता है। इसकी वजह से उसको सीने में दर्द की शिकायत हो जाती है, उसको सांस फूलने, अस्थमा की शिकायत हो जाती है। बलगम जम जाने से उसको अनेकों परेशानियां हो जाती है और उसे बड़े चिकित्सक के पास जाना पड़ता है। तो मात्र एक खांसी का सिरप गलत सेवन करने से आपको अनेकों परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो इस बात का ध्यान रखें। अगर आपको कफ वाली खांसी है तो ड्राई सिरप का सेवन न करें। आपको बलगम वाली खांसी है तो उसके लिए आता है लीवोसल्बुटामॉल, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड, गोएफेन फार्मूला का। ये जो है कफ को निकालने वाली दवा है। इसका सेवन करेंगे तो आपका बलगम पतला होकर बाहर निकलेगा और खांसी आपका धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। तो इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। इसलिए हम पेशेंट को ज़्यादातर आयुर्वेदिक कफ सिरप इस्तेमाल करने की सलाह देता हूँ, क्योंकि इसमें जो फार्मूले होते हैं बहुत ही अच्छा होता है। ये बलगम को सुखाता नहीं है। आपको सूखी खांसी हो या कफ वाली खांसी हो, दोनों तरह की खांसी में ये बहुत ही उपयोगी होता है। और इसका रिज़ल्ट भी आपको 3 दिन में मिल जाता है। इसको 3 टाइम 5-5 ml सेवन करना है। और इसकी खासियत ये है कि इसको 5 साल का बच्चा भी सेवन कर सकता है, 10 साल के लोग भी सेवन कर सकते हैं, 20 साल, 25 साल, 50 साल, 60 साल, किसी भी उम्र के लोग सेवन इसका कर सकते हैं। इसलिए यह काफ़ी बेहतरीन मेडिसिन है। तो इसका जिसको भी खांसी की समस्या हो तो आप मेडिकल पर बाई कर रहे हैं तो उचित जानकारी के साथ ही आप खांसी का सिरप खरीदें, अन्यथा आप चिकित्सक के पास जाएं, अपने नज़दीकी किसी डॉक्टर के पास जाएं और अपनी समस्या बताकर कि हमको सूखी खांसी है या बलगम वाली खांसी है, तो उचित सिरप का ही सेवन करें, अन्यथा आपकी समस्या और बढ़ जाएगी और आपको अस्पताल में जाके भर्ती होना पड़ेगा। क्योंकि इस तरह की समस्या हमारे पास आती है कि डॉक्टर साहब हमने मेडिकल से सिरप पी लिया, हमारी समस्या और बढ़ गई, सीने में दर्द हो गया, सांस फूलने की समस्या हो गई। तो इस तरह के हम बराबर देखते हैं
पेशेंटों की समस्या आती है। इसलिए मैं इस बात पर काफ़ी फोकस किया है कि आप जहाँ कहीं से भी खांसी का सिरप आप ख़रीद रहे हैं, बाई कर रहे हैं, आप सेवन कर रहे हैं, तो इस बात का ध्यान रखें कि दोनों प्रकार की खांसी की लिए सिरप जो है अलग अलग होता है। तो जो सूटेबल खांसी का सिरप रहेगा उसी का सेवन करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा, अन्यथा आपको नुकसान हो सकता है, आपकी परेशानी और बढ़ सकती है। दोस्तों, ऐसी ही जानकारियाँ फिर हम अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक पे बनाएंगे। अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो आप वीडियो को शेयर करें दोस्तों मित्रों के पास, और चैनल को लाइक भी कर लें तो बहुत अच्छा रहेगा, और साथ ही साथ फॉलो करें। अगर आप चैनल को लाइक, फॉलो, शेयर करेंगे तो अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा, आप आसानी से वीडियो को देख पाएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, ऑल द बेस्ट।